नमस्कार, मैं हूं आपके साथ अभिषेक और आज हम आपको बताएंगे कि खर्राटों से छुटकारा दिलाएगा ये आसान उपाय और आप भी आजमाएं। जी हां, अधिकांश लोग रात में सोते वक्त जोर जोर से खर्राटे लेते हैं। हालांकि खर्राटे लेकर वो चैन की नींद तो सो लेते हैं, लेकिन उनके आसपास के लोगों की रातों की नींद हराम हो जाती है, या ये कहें कि उनकी रातों की नींद गायब हो जाती है। रात को सोते समय खर्राटों का आना आम नहीं बल्कि एक गंभीर समस्या है। इससे ना सिर्फ और लोगों की नींद खराब होती है, बल्कि आपको भी लोगों के सामने शर्मिंदा होना पड़ता है। खर्राटों को लेकर ऐसा माना जाता है कि गले का पिछला हिस्सा जब सकरा हो जाता है और ऑक्सीजन उस रास्ते से होकर जाती है, तब आसपास के टिश्यू वाइब्रेट होने लगते हैं, जिससे खर्राटे आते हैं। खर्राटों की आदत बेहद खराब है। हालांकि इससे निजात पाने के लिए कई घरेलू नुस्खे भी मौजूद हैं। बावजूद इसके अगर आपके जिद्दी खर्राटे बंद होने का नाम नहीं ले रहे, तो आपको योग का सहारा लेना चाहिए। खर्राटों से निजात पाने के बेहद योगासन हैं जो हम आपको बताने जा रहे हैं। पहला योगासन है भ्रमरी प्राणायाम। खर्राटे की समस्या को दूर करने के लिए भ्रमरी प्राणायाम को सबसे प्रभावी आसान माना गया है। इस आसन को नियमित रूप से करने पर मन शांत होता है और इससे कई स्वास्थ्य लाभ भी होते हैं। भ्रमरी प्राणायाम करने के लिए सबसे पहले आपको सुखासन की मुद्रा में बैठना होगा। फिर अपने दोनों हाथों के अंगूठों से कानों को बंद करके तर्जनी उंगली को सिर पर और बाकी उंगलियों को आंखों पर रखना होगा। फिर सांस को धीमी गति से गहरा खींचकर कुछ देर अंदर रोक कर रखना होगा। उसे धीरे धीरे आवाज करते हुए नाक के दोनों छिद्रों से बाहर निकालना होगा। सांस छोड़ते वक्त भंवरे जैसी आवाज निकालने की कोशिश करें। इस योगासन को नियमित रूप से करने पर खर्राटे की समस्या को काफी हद तक कम किया जा सकता है। दूसरा योगासन है सिंहासन। सिंहासन का अभ्यास करने के लिए सबसे पहले ब्रजासन की मुद्रा पर बैठ जाएं। फिर अपने दोनों हाथों को जमीन पर रखें और हाथों की उंगलियों को पीछे की ओर से अपने पैरों के बीच सीधा रखें। लंबी गहरी सांस लें और जीभ को बाहर की ओर निकालें। दोनों आंखों को खोलकर अपने मुंह को जितना खोल पाएं खोल लें। उसके बाद सांस को बाहर निकालते हुए सिंह की तरह दहाड़ें। कम से कम 10 से 15 बार इसका अभ्यास करें। इस योगासन में यकीनन आपको खर्राटों की समस्या से छुटकारा मिल जाएगा। तो दोस्तों, ये थे आसान उपाय खर्राटों से निजात पाने का। दोस्तों, ऐसी ही जानकारी के लिए हमारा चैनल क्योरेन सब्सक्राइब करें, जिससे आपको समय समय पर सारी जानकारी मिलती रहे। क्योरेन न्यूज डेस्क की रिपोर्ट।